अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मोहम्मद उस्मान बशीर और आप देख रहे हैं डेली प्राइस आइडिया यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम 80 के बजट गेमिंग पीसी बिल्ड करेंगे, जिसमें हम इन्फिनिटी स्पेस IS3 गेमिंग केस यूज़ करेंगे और साथ GTX 1060 6GB ग्राफिक कार्ड यूज़ करेंगे। ये सारी स्पेसिफिकेशन आपको बताऊंगा और इनकी प्राइसेस आपको अपडेट करूंगा। और ये बिल्ड हम बना रहे हैं नुमान अली के लिए। इनका ताल्लुक समुंदरी से है, समुंदरी से हमारे पास आए हैं, हमारे पास बैठे हुए हैं, लेकिन वीडियो में नहीं आना चाह रहे। तो ये बिल्ड 80K में हमने इनके लिए बनाई है, नुमान भाई के लिए। बाकी इस बिल्ड की जो स्पेसिफिकेशन और प्राइस है वो मैं आगे चल के बताता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें, साथ दिए गए बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोज आप तक आसानी से पहुंच सकें। तो चलते हैं जी आज की इस बिल्ड की तरफ। ये 80K बजट की गेमिंग पीसी बिल्ड हमने नुमान अली भाई के लिए बनाई है। मैंने आपको बताया कि ये समुंदरी से हमारे पास यहाँ पे शॉप पे आए हैं। इनका बहुत बहुत शुक्रिया हम अदा करते हैं। वे इतनी मोहब्बत से आए, यहाँ पे आके इतने एक्साइटेड थे हमसे मिलके कि मैं कह रहे थे कि मैं डिलीवरी भी करवा सकता था, लेकिन मैं आपसे मिलना चाहता था। तो ये हमारे पास यहाँ पे मिलने के लिए आए हैं, लेकिन मैंने इन्हें फोर्स किया कि आप वीडियो में साथ आएंगे। तो वीडियो में नहीं मैं आ सकता, लेकिन आप जो है मेरा नाम लेके बिल्ड बना दें। और मेरे सामने बैठे हुए इस वक्त हंस रहे हैं। अच्छा, इस वीडियो में जी हमने जो बिल्ड की है 80K की, उसकी तरफ चलते हैं। इसमें हमने जो प्रोसेसर यूज़ किया है, नुमान भाई का 80K बजट था, इसमें हमने i5 4th जनरेशन प्रोसेसर यूज़ किया है। 4570 4570 प्रोसेसर हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। इसी तरह इसमें हमने मदरबोर्ड जो यूज़ किया है Q87 मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है 4 रैम स्लॉट में। इसमें आप 6 हार्ड ड्राइव्स लगा सकते हैं साटा की, और इसको i7 4 जनरेशन तक अपग्रेड कर सकते हैं इस मदरबोर्ड को। और 8 8 GB की 4 रैम लगा के इसको अपग्रेड करके 32 GB तक रैम्स भी लगा सकते हैं। लेकिन इसमें जो हमने रैम लगाई है वो 8 GB रैम लगाई है। 4 4 GB की 2 स्टिक हमने इस बिल्ड के साथ लगा के दी है इनको। इसके बाद हमने 128 GB SSD लगा के दी है नुमान भाई को, न्यू में बिल्कुल बॉक्स पैक 1 ईयर वारंटी के साथ। इसी तरह इसमें 500 GB HDD हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। 500 GB HDD 7200 RPM और 100% हेल्थ के साथ। इसी तरह इसमें हमने जो PSU यूज़ की है वो एंटेक की 500 वाट PSU इस बिल्ड के साथ हमने यूज़ की है। और इसमें जो हमने गेमिंग केस यूज़ किया है उसके बारे में मैंने आपको बताया कि फर्स्ट प्लेयर का इन्फिनिटी स्पेस IS3 गेमिंग केस है, जिसके फ्रंट पे आप RGB देख सकते हैं चलता हुआ। ये RGB स्ट्रिप इसके अंदर लगी है। बाकी इसमें मजीद फैन लगा सकते हैं आप, इसमें 2 फैन ऊपर और एक बैक साइड पे भी लगा सकते हैं इस केस के अंदर। बाकी इसके अंदर जो PSU है वो मैं दिखाता चलूँगा। इसके नीचे PSU लगाने के लिए स्पेस है। कुछ केस हमारे पास है सस्ते वाले, उनकी PSU यहाँ से नज़र आ रही होती है, लेकिन इसकी PSU नीचे लगेगी। हार्ड ड्राइव भी इसकी नीचे एडजस्ट हो जाएंगी। कहने का मकसद ये है कि इसकी जो केबल मैनेजमेंट है वो बड़ी अच्छी हो सकती है अगर आप ये केस लगवाते हैं। बाकी जो इसमें हमने ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है वो GTX 1060 6GB ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है इस बिल्ड के साथ। जो है 192 बिट में होता है। डुअल फैन में हमने ग्राफिक कार्ड इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है, MSI का डुअल फैन। ये थी स्पेसिफिकेशन जो हमने 80K में लगा के दी है। अब इनकी प्राइस अपडेट आपको देता चलूँ। इस बिल्ड में जो जो चीज़ें हमने यूज़ की हैं उनकी प्राइस बताता चलूँ। तो i5 4th जन प्रोसेसर हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है 9000 में। इसी तरह Q87 मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है 8000 में। आपको पता है कि ये प्राइसेस जो है थोड़ी सी मार्केट प्राइस इसकी ज़्यादा है। मदरबोर्ड की प्राइस भी थोड़ी सी इंक्रीज हो चुकी है, 8500 तक चली गई है, लेकिन आप अभी भी 8000 में दे रहे हैं। इसी तरह इसमें हम जो रैम यूज़ कर रहे हैं 8 GB रैम यूज़ कर रहे हैं इस बिल्ड के साथ। जो 1600 मेगाहर्ट्ज रैम यूज़ कर रहे हैं, 4 4 GB की 2 स्टिक यूज़ कर रहे हैं, 3500 इसकी प्राइस बनती है। इसी तरह इसमें हमने 128 GB SSD यूज़ की है इस बिल्ड के साथ। 128 GB SSD हमने जो यूज़ किया है न्यू में बिल्कुल बॉक्स पैक 3500 में यूज़ किया है। और हमने जो 500 GB HDD इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है 2000 में हमने वो इस बिल्ड के साथ जो है वो लगा के दी है। बाकी 500 वाट की PSU 3500 में जिसकी प्राइस 4000 चाह रही है, लेकिन हमने 3500 की स्पीड के साथ लगाई है। और इसमें जो गेमिंग केस हमने यूज़ किया है, गेमिंग केस इन्फिनिटी स्पेस IS3 गेमिंग केस 10500 में इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है, क्योंकि इन्होंने इसके अंदर जो है वो एक फ़ैन भी इंक्लूड करवाया। बैक साइड पे एक फ़ैन भी अभी इनकी बिल्ड में लगना है। ये टोटल 10500 में हमने लगाई है विदाउट RGB फैन, और ये स्टिक के साथ ये जो है आपको 10000 में मिल सकती है। बाकी जो ग्राफिक कार्ड इसके अंदर हमने लगाया GTX 1060 6GB इस बिल्ड के साथ हमने यूज़ किया है, जिसकी मार्केट प्राइस आप चेक कर सकते हैं। इस वक्त 42000 से 45000 तक भी लोग सेल कर रहे हैं, लेकिन हम 40000 में अभी भी
अपनी पुरानी प्राइजेस को रिपीट कर रहे हैं, पुरानी प्राइजेस पे ही आपको 1066 GB ग्राफिक कार्ड दे रहे हैं। नुमान भाई को भी हमने 1060 जो है 6 GB ग्राफिक कार्ड जो है वो 40,000 में लगा के दिया। इस बिल्ड के अंदर इस तरह ये पूरी बिल्ड जो है वो 80K में बनती है, 80,000 में हमने ये बिल्ड बना के दी है। बाकी इसके अलावा इनका बजट थोड़ा सा और ऊपर है, जिसमें इन्होंने एक LED जो है वो अभी बाय करनी है, वो डिसाइड कर रहे हैं कौन सी बाय करनी है, और इसके साथ कीबोर्ड माउस वगैरह भी इन्होंने और केबल्स वगैरह पूरा सेटअप इन्होंने बाय करना है। लेकिन बिल्ड का मैंने कहा कि आपको बताता चलूँ कि 80K में बिल्ड बन रही है। बाकी इनका 1 लाख रुपए का बजट है 100K का, उसमें ये सारी चीज़ें मैनेज करनी है तो इंशाल्लाह इजीली मैनेज हो जाएंगे। जिसमें इनको जो है वो मैकेनिकल कीबोर्ड माउस भी चाहिए, इनको साथ में केबल्स और एक अच्छी सी LED भी चाहिए, वो भी इंशाल्लाह इस बिल्ड के साथ हम इनको लगा के देंगे 100K तक। इनका कोशिश करेंगे 100K से कम, और बल्कि 100K से कम ही होगा वो बजट हम इनको मैनेज करके देंगे। तो अगर आप भी इस तरह की कोई बिल्ड बनवाना चाहते हैं तो नीचे स्क्रीन पे हमारा नंबर शो हो रहा है, आप उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं हमें। टेक्निकल सपोर्ट के लिए डिस्क्रिप्शन में हमने नंबर दिया हुआ है 030441000800 वाला, आप उस पर टेक्निकल सपोर्ट भी हमसे हासिल कर सकते हैं। फिर इसके अलावा अगर आपको कोई कंप्लेन है, हमारी तरफ से कोई कंप्लेन आपको फेस करनी पड़ रही है या कोई डिले आ रहा है किसी चीज़ में या ट्रैकिंग वगैरह में, तो PDCL नंबर भी हमारे ऑफिस का वहाँ पे दिया हुआ है, आप उस पर भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी आप हमारी वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हैं Scooser.com को, उस पर भी जाके आप जो है वो प्रोडक्ट बाय कर सकते हैं। तो मुझे दें फिर इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कॉन्टेंट के साथ। अल्लाह हाफिज़।